शिकायत करने वाले की भीतरी आँख बंद होती है, क्योंकि जिसकी वह आँख खुली होती है वही अपने अवगुण और कमियां देख सकता है और दूसरों की अपेक्षा स्वयं को संवारता है। सभी गुरमुख प्रेमियों को प्रेम भरी जय सच्चिदानंद जी। आज का शुभ सत्संग 28 अप्रैल दिन मंगलवार। आज के सत्संग का शीर्षक है इष्ट स्नेह। आज के इस मंगलवार के सत्संग का बड़े ही श्रद्धापूर्वक श्रवण करें एवं श्री परमहंसों के पावन दर्शन दीदार करते हुए आज के इस श्री आनंदपुर दरबार के सत्संग का पूरा लाभ एवं आनंद प्राप्त करें। अगले वचन आदरणीय महात्मा जी के होंगे। हटा दो ये मुखड़ा दिखा दो, हम प्यार करने वाले। उठो गुरमुखो उठो। श्री गुरु महाराज जी का हुक्म है, गुरमुखो उठो। श्री गुरु महाराज जी का हुक्म है, गुरमुखो उठो। बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। सुंदर सुंदर दीदार की जय बोलो जय बोलो। सुंदर सुंदर दीदार की जय बोलो जय बोलो। श्री परमहंस अवतार की जय बोलो जय बोलो। श्री परमहंस अवतार की जय बोलो जय बोलो। कलयुग में अवतार लिया है हो, कलयुग में अवतार लिया है भक्तों के रखवाले ने। ओ संतों के सिर ताज की जय बोलो जय बोलो। ओ संतों के सिर ताज की जय बोलो जय बोलो। मेरे सतगुरु जी की महिमा फैली है सब संसार। मेरे सतगुरु जी की महिमा फैली है सब संसार। दुनिया में सबसे ऊंचा श्री आनंदपुर दरबार। दुनिया में सबसे ऊंचा श्री आनंदपुर दरबार। ऐसे ऊंचे दरबार की जय बोलो जय बोलो। ऐसे ऊंचे दरबार की जय बोलो जय बोलो। श्री परमहंस महाराज की जय बोलो जय बोलो। श्री परमहंस महाराज की जय बोलो जय बोलो। ओ कलयुग में अवतार लिया है हो, कलयुग में अवतार लिया है भक्तों के रखवाले ने। प्यारे प्यारे दीदार की जय बोलो जय बोलो। प्यारे प्यारे दीदार की जय बोलो जय बोलो। मेरे सतगुरु जी का दर्शन है भागों वाले पाते। मेरे सतगुरु जी का दर्शन है भागों वाले पाते। एक बार जो दर्शन पाता सब बंधन है कट जाते। एक बार जो दर्शन पाता सब बंधन है कट जाते। प्यारे सुंदर दीदार की जय बोलो जय बोलो। प्यारे सुंदर दीदार की जय बोलो जय बोलो। श्री परमहंस महाराज की जय बोलो जय बोलो। श्री परमहंस अवतार की जय बोलो जय बोलो। भक्ति की दात हैं देते और नाम की दौलत देते। भक्ति की दात हैं देते और नाम की दौलत देते। बदले में सेवक के सब दाता हैं ये दुख लेते। बदले में सेवक के ये दाता हैं ये दुख लेते। श्री सतगुरु के उपकार की जय बोलो जय बोलो।
श्री सतगुर के उपकार की जय बोलो श्री परमहंस महाराज की जय बोलो श्री परमहंस महाराज की जय बोलो आज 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 जय बोलो प्यारे प्यारे दीदार की जय बोलो प्यारे प्यारे दीदार की जय बोलो श्री सतगुर के उपकार की जय बोलो श्री सतगुर के उपकार की जय बोलो बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय। सभी गुरुमुख जन अपने मन व चित्त की समस्त वृत्तियों को सब ओर से समेट कर सम्मुख विराजमान श्री हजूर श्री गुरु महाराज जी के सुंदर दर्शन दीदार करते हुए प्रेम सहित मिलकर बोलो जयकारा। आज आप सब गुरुमुख जन खुश हो रहे हैं जो श्री गुरु महाराज जी के सुंदर श्री दर्शन कर श्री चरणों में बैठ करके जो श्री गुरु महाराज जी हम गुरुमुखों को भक्ति धन से माला माल कर रहे हैं। इन सुनहरी अवसर की आप सब गुरुमुखों को लाखों लाख बधाई हो। गुरुमुखों, हमारे परम आराध्य देव श्री परमहंस अवतार श्री तृतीय पातशाही श्री गुरु महाराज जी फरमाया करते थे कि शाहूकारी उसकी कायम रह सकती है जो कमाना भी जाने, खर्च करना भी जाने और रक्षा करना भी जाने, तो उसकी शाहूकारी कायम रह सकती है। बाकी कोई इंसान मेहनत करके पैसा कमाए और खर्च करना नहीं आवे, अनाप शनाप खर्च करता जावे, मुनासिब नामुनासिब जुए पत्ते में पैसे उड़ाता जाए तो उसकी शाहूकारी कायम नहीं रह सकती, या उसको रक्षा कर नहीं सके तो भी उसकी शाहूकारी कायम नहीं रह सकती। ये तो हुआ एक संसारी दुनियावी धन, लेकिन आप गुरुमुखों को महापुरुषों की शरण में आने से, सत्संग से ये पता चला है कि ये रूहानी धन सच्चा धन है, जिसके दाता श्री गुरु महाराज जी हैं। नाम अमोलक रतन है पूरे सतगुर पास, उसके दाता श्री गुरु महाराज जी हैं। तो ये रूहानी धन कैसे इकट्ठा होएगा, कैसे इसकी रक्षा होएगी, कैसे इसका खर्चा करना है, तो ये बातें भी फिर हम गुरुमुखों को सीखनी पड़ेगी। तो महापुरुषों ने अपनी वाणियों में फरमाया है कि अंतर गुरु आराधना, जेवा जप गुर नाम, नेत्री सतगुर पेखणा, सरवणी सुनना गुर नान, सतगुर सेती रतिया दरगाह पाए ठां, कह नानक कृपा कर
जिसनु यह वथ दे, जग में उत्तम काढ़िए, विरले के। फरमाती हैं कि अंतर गुरु आराधना, अंतर में आराधन हो, सिमरन हो तो सतगुरु का हो। तो हम अपने अंतर में देखें कि हमारे अंतर में कौन सा आराधन हो रहा है। तो दूसरे आराधन, दूसरे ख्याल विचारों को निकाल कर हम गुरु महाराज का सुमरन करें। नेत्री सतगुर अपेक्षणा, आँखों से हम श्री गुरु महाराज जी के दर्शन करें। ये कमाने के साधन हैं। कोई इन्हीं आँखों से श्री गुरु महाराज जी के दर्शन करे, कोई इन्हीं आँखों से और चित्र देखे, जाके टीवी देखे, सिनेमा देखे, तो वहाँ खर्च हो जाता है। कमाया यहाँ 1 रुपया, बाहर जाके 4 रुपये खर्च कर दिए, तो कहाँ शाहूकारी कायम रहेगी। तो महापुरुषों ने मना किया है, पर त्रिय रूप न पेखे नेत्र। इन आँखों से आप और चित्र नहीं देखो, श्री गुरु महाराज के दर्शन कर। नेत्री सतगुर अपेक्षणा, सर्वणी सुनना गुरनाथ। कानों से आप सतगुरु की महिमा सुनो। इन्हीं कानों से देखो, आप गुरुमुख जन यहाँ पे श्री गुरु महाराज की महिमा सुनते हैं। कितना हमारा भक्ति धन इकट्ठा हो रहा है। फिर इन्हीं कानों से कोई और बातें सुने, निंदा चुगली, और तो फिर उसका अपना असर होगा। तो फरमाया है कि सर्वणी सुनना गुरनाथ। ये 3 आप देखते हो बाजार में 3 बंदर होती हैं। आँखों पे हाथ, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो, क्योंकि ये दरवाजे हैं। इनके जरिए इंसान का रूहानी धन इकट्ठा भी होता है, तो खर्च भी हो जाता है। तो महापुरुषों ने मना की है, हिदायत की है कि आप इन पे कंट्रोल करो। हमेशा आँखों से गुरु महाराज जी के दर्शन करो, कानों से महिमा सुनो, मुख से महिमा गाओ। तो ऐसा करने से क्या होगा? सतगुर से रतियाँ, आपकी सुरती सतगुरु से रचेगी। फिर सतगुरु से रचेगी, लगेगी, तो दरगाह पाइए ठाम। तो आपको दरगाह में ठाम मिलेगा, मान मिलेगा, आदर मिलेगा, सम्मान मिलेगा। कहो नानक कृपा कर। ये जिनके ऊपर मालिक की कृपा होती है, तो आप गुरुमुखों के ऊपर कितनी कृपा है जो आप गुरुमुखों को ये प्राप्त हुई है। जग में उत्तम काढ़िए, विरले के। ऐसे विरले होते हैं, आप विरलों में से हैं। तो महापुरुषों को है कि जब भाग्यों से आपको ऐसा अवसर मिला है, एक तो मानुष जन्म मिलना दुर्लभ है, उसमें फिर आप गुरुमुखों को सत्पुरुषों की शरण मिल जाए, वो और दुर्लभ है। फिर सत्पुरुषों की कृपा हो जाए, जो आप गुरुमुखों को भक्ति का धन मिल जाए, तो फिर कितनी हम आप गुरुमुखों के ऊपर कृपा हुई है, तो फिर हम उसकी संभाल करें। भक्ति धन इकट्ठा देखो कितना मुश्किलात से होता है। हवाई जहाज को बनाने में कितने साल लगते हैं, खर्चा कितना होता है, गिरने में कोई साल नहीं लगते। ऐसे ये भक्ति की कमाई कितनी जन्मों की मेहनतों से ये हमें अवसर मिले हैं। ये जीव बहुत जन्म भर मिया, ता सतगुर शब्द सुनाइया। सतगुर जे वड दाता को नहीं, सुनियो लोक सबाइया।
तो हमको तो श्री गुरु महाराज जी ने आप गुरुमुखों को कितनी भक्ति की देखो दात बख्श रहे हैं। उसके लिए देखो आप गुरुमुखों को के लिए देखो यहाँ श्री अनंतपुर में सुबह से लेकर रात तक हम गुरुमुखों को भक्ति का धन इकट्ठा करने के साधन बना के दिए हैं। सुबह सुबह उठो, श्री शांति भवन में जाओ, नाम का सुमरन करो, फिर श्री आरती पूजा, फिर सेवा, फिर श्री दर्शन, श्री आरती पूजा, सत्संग, सुबह से लेकर रात तक आप गुरुमुखों का यहाँ कितना भक्ति का खजाना इकट्ठा हो रहा है। तो ये महापुरुषों के उपकार हैं, वो हम गुरुमुखों को सच्चा रूहानी धन बख्श रहे हैं। तो हम गुरुमुख जन भी फिर उसकी संभाल करें। उसके लिए हमेशा जो महापुरुषों ने हम गुरुमुखों के लिए ये 5 नियम मुकर्रर किए हैं, हम उनकी पालना करें और 2 घंटे रोज श्री नाम का सिमरन करें। तो फिर श्री गुरु महाराज जी देखो, हम गुरुमुखों की फिर सब जिम्मेवारियां उन्होंने ले ली है। फिर वो गुरुमुखों की संभाल करती हैं, रक्षा करती हैं। हम उनके वचनों की पालना करें, एक काम हम करें, बाकी सारे कार्य फिर देखो श्री गुरु महाराज जी करती हैं। तो गुरुमुखों, हम आप गुरुमुखों के लिए जो महापुरुषों ने कितनी देखो सरल साधन बख्शी है, फिर लाभ कितना है, फायदा कितना है। तो हम आप गुरुमुख जन नित्य नियम से इन साधनों को अपनाएं। तो श्री गुरु महाराज ॾिसो, असां गुरुमुखनि जे लाइ ॾींहं राति लॻा पिया आहिनि। उन्हनि खे इहो ई फ़िकिर आहे कि असांजा सेवक, असांजा गुरुमुख भक्ति धन सां मालामाल थियनि। उन लाइ ॾिसो केॾी कोशिशि करे रहिया आहिनि, केॾो उन्हनि खे इंतज़ारु आहे, केॾो असां गुरुमुखनि खे उत्साहित था कनि। असां गुरुमुख बि हमेशह सतपुरुषनि जे वचननि जी पालना कयूं। उन्हनि जे वचननि में ई सभु कुझु भरियो पियो आहे। गुरु के वचनों गुण, सभु गुरु के वचनों मां ई सभु गुण पोइ पाण ई तव्हां गुरुमुखनि में ईंदा वेंदा। भक्ति, निम्रता, दीनता, श्रद्धा, प्रेम, विश्वास सभु नाम मां निकिरंदा ईंदा। असां उनखे न विसारियूं। फरमाईंदा आहिनि ॿियूं ॻाल्हियूं विसरी वञनि कोई नुक़सानु न आहे, सभु ॻाल्हां विसरनि इको विसर न जाए। हिकु ॻाल्हि असां नाम सिमरन जी न विसारियूं। त पोइ महापुरुषनि आशीर्वादियूं ॾिनियूं अथऊं, वर ॾिना अथऊं। तंहिं करे गुरुमुखो, तव्हां गुरुमुखनि जा भाग जो असां गुरुमुखनि खे सतपुरुषनि सचो नाम धन बख़्शियो अथऊं। त असां उनजी संभाल कयूं, उनखे वधायूं विझायूं। त महापुरुषनि खे बि ख़ुशी थी थिए, कल्याण असांजो थो थिए। तंहिं करे नित्य नेम सां सतपुरुषनि जे वचननि जी पालना करे पंहिंजो जीवन बि हरियो भरियो बणायूं ऐं महापुरुषनि जी प्रसन्नता हासिल कयूं। बोलो जयकारा। श्री मंदिर जी के पावन श्री सिंहासन में शोभायमान श्री परमहंस महान विभूतियों के परम पावन श्री दर्शनों को अपने हृदय मंदिर में बसाते हुए और हाजिर हजूर श्री सतगुरुदेव महाराज जी के सुंदर दर्शनों का अलभ्य लाभ प्राप्त करते हुए प्रेम सहित मिलकर बोलो जयकारा। श्री गुरु महाराज की जय। अमृत वेला भया सुहाना, जो सतगुरु का दीदार मिला, पुण्य कर्म उदय हुए, जो सतगुरु जी का प्यार मिला। श्री सतगुरु जी की कृपा से ये घड़ी सुहानी आई है
सुंदर सुंदर दर्शन हो रहे, सबको लाखों लाख बधाई है। गुरुमुखो, एक बार श्री प्रयाग धाम में श्री श्री 108 श्री पंचम पातशाही श्री गुरु महाराज जी के पावन श्री चरण कमलों में कुछ प्रेमियों ने एक नाटक पेश किया। उस नाटक में दिखाया गया कि हनुमान जी बैठे हुए राम नाम का जाप कर रहे हैं और नारद मुनि आकर हनुमान जी को पूछते हैं कि हनुमान, तुम हमेशा राम नाम का जाप करते हो, भगवान को याद करते हो, क्या भगवान भी तुम्हें कभी याद करते हैं? तो हनुमान जी कहने लगे, हाँ नारद जी, जैसे मैं भगवान को याद करता हूं ऐसे ही भगवान भी मुझे याद करते हैं। तो नारद पूछते हैं, इसका कोई सबूत, कोई प्रूफ आपके पास है? हनुमान जी कहने लगे, हाँ नारद जी, भगवान के पास एक डायरी है जिसमें उन्होंने अपने प्रेमियों के नाम लिखे हुए हैं। उस डायरी में सबसे पहला नाम मेरा है। नारद जी हैरान हुए, क्या भगवान के पास कोई डायरी भी है? मैं तो जाता रहता हूं, मैंने तो कभी नहीं देखी, मैं अभी जाकर देखता हूं। नारद मुनि भगवान के चरणों में जा पहुंचे, जाकर विनती की कि आपके पास कोई डायरी है जिसमें आपने प्रेमियों के नाम लिखे हुए हैं? तो भगवान ने एक डायरी दिखाई। नारद मुनि ने देखी तो उसमें हनुमान जी का नाम नहीं था। मन ही मन प्रसन्न हुए, वापस हनुमान जी के पास आए और कहा, हनुमान, तुम्हारा नाम तो भगवान की डायरी में है ही नहीं। हनुमान कहने लगे, नारद जी, लगता है आप जनरल डायरी देखकर आ गए हो, मेरा नाम तो भगवान की पर्सनल डायरी में है। नारद मुनि फिर हैरान हुए कि भगवान के पास कोई पर्सनल डायरी भी है। फिर जा पहुंचे भगवान जी के चरणों में और विनती की, प्रभु आपके पास कोई पर्सनल डायरी भी है? तो भगवान ने कहा, हाँ। प्रभु कहाँ है? प्रभु ने अपने दिल पर हाथ रखा कि वो डायरी यहाँ है। प्रभु दिखा सकते हो? क्योंकि नाटक था, सामने की जेब से एक छोटी सी डायरी भगवान ने निकाल कर दिखाई। नारद जी ने देखा कि उसमें हनुमान जी का नाम सबसे पहले पेज पर है और उस डायरी में बहुत ही कम विरले विरले नाम लिखे हुए हैं। तो नारद पूछते हैं, प्रभु, इस डायरी में बहुत ही कम नाम हैं, इसमें कौन से खास प्रेमियों के नाम हैं? तो भगवान कहने लगे, जो श्वास श्वास में मेरे नाम का सिमरन करते हैं, जिनको मेरे सिवा किसी दूसरे का आसरा भरोसा नहीं है, जो मेरे सिवा और किसी देवी देवता की पूजा नहीं करते, इसमें उन प्रेमियों के नाम हैं। नाटक यहाँ खत्म हुआ। नाटक के बाद सेवा भेंटा के लिए लाइनें लगी तो कुछ प्रेमियों ने श्री चरणों में विनय की, प्रभु हमारा नाम आपकी डायरी में लिखा है। तो श्री गुरु महाराज जी ने रहमत कृपा बरसाते हुए फरमाया, आप सभी श्री परमहंस दयाल महाराज जी के प्यारे हो, आप सबका नाम हमारी डायरी में है।
तो गुरुमुखो विचार करने की बात है कि भगवान की डायरी में किनका नाम लिखा जाता है। ये तो उनकी दयालुता है, कृपा है, जो उन्होंने ये फरमा दिया कि आप सभी का नाम हमारी डायरी में है। जनरल डायरी में तो हमारा नाम उस दिन लिखा जाता है जिस दिन हम नामदान ले लेते हैं, और भगवान की पर्सनल डायरी में किनका नाम आएगा, जो भगवान ने वचन किए कि जो श्वास श्वास में नाम का सिमरन करते हैं और जिनको मेरे सिवा किसी दूसरे का आसरा भरोसा नहीं है, उनका नाम इस पर्सनल डायरी में है। तो अब हम सब ने विचार करना है, क्या हम इन वचनों पर खरे उतरते हैं? क्या हम श्वास श्वास में सिमरन करते हैं? क्या हमें केवल केवल श्री गुरु महाराज जी का ही आसरा भरोसा है? अगर अभी तक कमी है तो उस कमी को दूर करना है। हर श्वास में सिमरन करना है। जैसे नित्य प्रति हमें सत्संग में प्रेरणा भी मिलती है, और श्री परमहंस दयाल महाराज जी की पावन मौज हमारे श्री हजूर गुरु महाराज जी भी समय समय पर प्रकट करते रहते हैं कि गुरुमुख जन 2 घंटे कम से कम सिमरन करें। तो अगर हम ऐसी आदत बना लें, श्वास श्वास में सिमरन करने की आदत बना लें, और साथ साथ श्री पंचम पातशाही महाराज जी के बनाए हुए जो 5 नियम हैं उनको भी पालन करने की आदत बना लें, तो फिर महापुरुषों का आशीर्वाद है कि 5 नियम निभाने वाले गुरुमुखों का कल्याण निश्चित है। तो हम सब चाहते ही हैं कि हमारा कल्याण हो, हमें श्री गुरु महाराज जी की कृपा और प्रसन्नता प्राप्त हो। तो हमें इन नियमों पर चलना होगा, 5 नियमों का दोनों समय पालन करना होगा, कम से कम 2 घंटे 24 घंटों में सिमरन करना होगा, और हर श्वास में सिमरन करते हुए अपना कल्याण करना होगा और अपने प्रभु की प्रसन्नता के पात्र बनना है। बोलो जयकारा बोल मेरे